मेरे पास एक गाड़ी आई है इंटरसेप्टर। तो इसके इंटरसेप्टर में प्रॉब्लम क्या है कि इसके फ्रंट व्हील में से एक आवाज़ आ रही है। तो आवाज़ कहाँ से आ रही है, पहले इन्होंने कैलीपर खोला था कि कैलीपर की आवाज़ होगी, बट कैलीपर की आवाज़ नहीं है। मैंने भी कैलीपर ही खोल के देखा था कि कैलीपर की आवाज़ है, बट वो कैलीपर की आवाज़ नहीं है, दूसरी आवाज़ है। उसे कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। तो मैंने ऑलरेडी कैलीपर बाहर निकाल के रखा है कि आपको भी नोटिस करा दूँ एक्चुअली कैलीपर से आवाज़ है या और कहीं से। तो कैलीपर लड़के के हाथ में ही है अभी। कासिम भाई तुम्हारे हाथ में है ना तालिब भाई कैलीपर? जी। हाँ जी। तो मैं आपको एक बार दिखाता हूँ कि आवाज़ कहाँ पर है। थोड़ा हैंडल कर देते हैं इधर। जग्गी गाड़ी तो वही पीछे। अब गाड़ी पीछे प्रेस कर ली हमने। अब मैं आपको आवाज़ नोटिस कराता हूँ कि आवाज़ कहाँ पर है। आप सुनो। तो ये आवाज़ इसके जो स्पीडो ड्राइव है, जो स्पीड सेंसर है उसके अंदर से आवाज़ आ रही है। तो मैं इसका स्पीड सेंसर खोल के देखता हूँ। उसके लिए मुझे व्हील खोलना पड़ेगा, और व्हील खोलने से पहले मैं इसको कैलीपर लगा लेता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअली आवाज़ आ कहाँ से रही है। तो फाइनली गाइस आवाज़ इसके अंदर से आ रही थी। जो ये हमारा स्पीड सेंसर है वो इसके अंदर मतलब पूरा ड्राई हो रखा था, तो उसकी वजह से ये चूँ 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 चूँों की तरह आवाज़ कर रही थी गाड़ी। तो अब ये चूँों की तरह आवाज़ नहीं करेगी, क्योंकि हम इसके अंदर ग्रीस वगैरह लगा के फिट करने वाले हैं। और मैं इसको लगा लेता हूँ ग्रीस लगा के, फिर देखते हैं कि चूँ चूँ तो नहीं कर रही है। ठीक है, तो फाइनली मैंने इसके अंदर ग्रीस लगा लिया है, और अब ये मैं स्पीड सेंसर को ग्रीस के साथ लगा के फिट कर लेता हूँ, फिर टाइट करके आपको दिखाता हूँ आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। अब जो इसके अंदर से आवाज़ ख़त्म हो गई है, मैं आपको एक बार दिखाऊँ फिर। अभी कोई आवाज़ नहीं है इसके अंदर।